हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट ऐप के बारे में बताऊंगा। तो गाइस आप ऊपर देख सकते हैं, ये एक पर्पल कलर का ये एक एप्लीकेशन है। इसका नाम जेज है। जेज, ZEDGE, जेज। चलिए मैं इस एप्लीकेशन में चलता हूँ। तो गाइस ये एक एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन में आप बहुत सारे खूबसूरत खूबसूरत वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स और साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं, मैं इस पर टैप करूँगा तो आप ऐसे देख सकते हो। और आप इसमें अंदर जाके इसको एज अ वॉलपेपर भी सेलेक्ट कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो इसको अपनी गैलरी में भी सेव कर सकते हो। लेकिन गाइस मैं इसको आपको अंदर जाके नहीं दिखा सकता, क्योंकि ये मेरा स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन है और ये फिर इसको कैप्चर नहीं करेगा, तो इसको दिखाने का कोई मतलब नहीं है। अगर मैं इस पर जाऊँगा तो काला काला ये रिकॉर्ड करेगा। ठीक है, चलिए मैं आपको रिंगटोन्स दिखाता हूँ। चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो ये बहुत सारी रिंगटोन्स यहाँ पे आ गई हैं। गाइस इस एप्लीकेशन में आपको लाखों की तादाद में वॉलपेपर, रिंगटोन्स और साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से जो चाहो वो यहाँ पे लेकिन गाइस मैं आपको कोई रिंगटोन चला के नहीं दिखा सकता, क्योंकि अगर मैंने ऐसा किया तो कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकता है। तो इसलिए खैर मैं इसमें आपको साउंड इफेक्ट दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिल रहे हैं, जैसे कि ये वाला और इस तरह से। तो इस तरह के बहुत सारे आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन, रिंगटोन्स, वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से अपनी मर्जी का कोई भी रिंगटोन, कोई भी वॉलपेपर सेलेक्ट कर सकते हो और उसे अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। तो गाइस ये थी आज की छोटी सी वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ताकि आप इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देख सकें। तो अभी के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।